एक कड़छी बेसन ते घ्यो पा के उन्हें भुन लेना ठीक है जी, चंगी तरह। ठीक है जी। ते बाद विच जदों खूब भुजे ते फिर उहदे विच थोड़ी खंड पा देनी। खंड पा लेनी है, ठीक है। खंड पा के ते फिर उहदे च 1 गिलास पानी पा देना। ठीक है जी। ठीक है ना। फिर वो जब बन जाए सारा ठीक ते वो फिर गरम गरम बच्चों को खिला दो। अच्छा जी। ना खांसी रहे ना जुकाम रहे, अच्छा। किसी चीज़ की दवाई ते खांसी जुकाम वास्ते किन्ने चम्मच ते किन्नी वारी देना एक दिन च बच्चों को? जिन्नी को बच्चा खा ले किन्ना को बच्चा खा लेता है। 1 चम्मच 2 चम्मच जिन्ना भी सवेरे शाम देना है आपां। ते किन्ने दिनां च ठीक हो जाएंगे बच्चे? बच्चा सुबह शाम ही दोगे गर्म करके तो जल्दी ठीक हो जाएगा। चैनल पंजाब, शान पंजाब दी।